एंड आई टुक अ स्टैंड विद माई होल हार्ट और था कि ये होना ही है बिकॉज दैट्स व्हाट आई वॉन्ट. कुछ चीज़ों में मैंने वो चेंजेस लाने ज़रूर समझे, लाइक ज़्यादा मुझे नहीं ज़रूरत है किसी के मुद्दे में बोलने की, तो मैंने थोड़ा सा उसको कट किया. देन थोड़ा सा आप पेशेंटली सुन सकते हो या रह सकते हो, मैंने उस चीज़ पे थोड़ा सा वर्क किया जिस पे लोगों को लगा कि अंकित के जाने के बाद मैं शांत हो गई. नो. बिग बॉस के लिए भी आई वॉज वेरी डाइसी पहले, देन आई वॉज लाइक चल ना अभी चलते हैं, प्रियंका को कोई नहीं जानता ना, तेजो को सब जानते हैं, लेट्स गो. ये इतनी समझदार और इतनी स्ट्रांग लड़की है कि ये इसके आगे सब हैंडल कर लेगी, ये वैसा वाला सीन. अब आप देखकर यहाँ बर्डन लेकर चलोगे, ऑलरेडी इतना बर्डन है लाइफ में, मतलब इतनी सारी चीज़ें सॉर्ट करनी है, देयर इज नो सच न्यूज़, मतलब मेरे पास इस चीज़ का कोई कंफर्मेशन कुछ नहीं है, ना मेरे पास इस चीज़ का कॉल आया. संजय लीला भंसाली. Hey guys, this is Nawaz Kochra from Team Miss Malini and I am in conversation with the very amazing, the very gorgeous and like a lot of people have called her Deepika Padukone of the Big Boss 16 house. We have with us Priyanka Chahar Chaudhary. Whoa, thank you so much Nawaz. Hello Priyanka, how are you? I am good, how are you? Amazing. And you know, now that we are having this conversation, I'm even better because throughout these 4 months, I have literally been rooting for Priyanka to win and I was so heartbroken when, you know, when that eviction happened. That was one point when, you know, I could feel that aansu jo Ankit ke aankh se nikla. I could literally feel that same emotion that, oh my God, how could Priyanka get eliminated? Oh, that is so sweet of you. But I think, as I told you before also, everything happens for a good reason. So, absolutely. I'm sure there must be a good reason. See, Janta connected with me so much. I got so much love. I think that's what matters to me. मुझे जनता का दिल जीतना था, उनसे जो इतना प्यार मिला है वो मिला, एंड आई एम सो ग्रेटफुल एंड थैंकफुल. टोटली. एंड यू नो 130 डेज इन दैट हाउस, लाइक 4 महीने से ज्यादा, हैव यू सेटल्ड बैक इन दिस रेगुलर ड्रिल ऑफ लाइफ? लाइक ओके, तो 4.5 मंथ एक्चुअली बहुत ज्यादा टाइम था, एंड द जर्नी वॉज, see, I won't say that the journey was not great or something. The journey was beautiful, great. Absolutely. I've learned a lot. But now the journey has finished and I'm like, okay, I'm back to my normal life, I guess, because that journey was, it's like another world for Absolutely. me, and that was another world. So it's, yeah, it's like that ki wo wahan ki wahan khatam ho gayi and I am now here looking forward for further projects. So yeah. Absolutely. But do you miss the house? I do miss the house. First day I did. Yes, I did. Because I was like this, ki mera mic set. And then I'm like, no, I don't have a mic now. So I was actually aisi thi, main kuch bolne ja rahi thi, and I was like, nahi hai mic mere paas abhi. I am in different world now. So I missed the habits actually. Jo wahan par jo aadatein pad gayi thi, unko I missed. But ghar ki agar baat karein, to ek cheez I miss. फॉर श्योर, जो सुबह मैं मॉर्निंग कॉफ़ी पीती थी ना सोफा पे काउच पे बैठ के, दैट आई मिस. एंड बिग बॉस जर्नी जो है वो जर्नी आई डेफिनेटली मिस. And we must say, what a journey it was. What a journey, my God. Dude, what a journey. If there has to be the Priyanka moment for you from that house, what would that be? That moment, like, बहुत सारे होंगे आई एम श्योर, बट लाइक व्हाट मोमेंट यू वांट टू नो एग्जैक्टली, द प्रियंका मोमेंट, द प्रियंका मोमेंट, मतलब नाउ दिस इज जस्ट मी, यू विल नेवर फॉरगेट. या लाइक इट वाज जस्ट दैट कि अरे दिस मोमेंट इज द हाईलाइट ऑफ द सीजन फॉर मी. फॉर मी दिस मोमेंट आई थिंक द टाइम अर्चना, जब अर्चना गई थी घर से बाहर एंड आई टुक अ स्टैंड फॉर हर, और मुझे लगा था ये होगा कि नहीं होगा, बट आई रियली वांटेड यस कि ये हो जाए बस. And I took a stand with my whole heart, और था कि ये होना ही है because that's what I want. जो मुझे चाहिए था कि भाई अर्चना आनी चाहिए because वो इतनी गलत नहीं है. Absolutely. तो that moment when she entered, that moment was for me. Wow. Maybe it is related with अर्चना, but that moment was really, really like बहुत अच्छा था मेरे लिए कि यार बंदी आ गई, इसका बनता है वापस आना, और जो चीज़ मैं चाह रही थी वो हो गई, वो मैं कर गई. भले वो मैंने नहीं की सलमान सर ने की, बट आई हैड माई पॉइंट्स एंड विच आई थिंक वो जो मैंने सलमान सर के सामने भी रखे थे वो पॉइंट्स. सो डेफिनेटली दैट मोमेंट. और उसके अलावा अगर कोई मोमेंट, मेरे सारा दिन ही ऐसे होते थे सारे मोमेंट्स, हर दिन कुछ ना कुछ तो होता ही था. एंड यू वर ऑल आउट देयर, लाइक
कोई भी मुद्दा हो प्रियंका बोलेगी बिकॉज़ ऑलवेज एंड यू नो दैट इज व्हाट आई लव्ड अबाउट यू सच अ स्ट्रांग स्टैंड एंड यू व्हेन यू न्यू यू वर राइट यू वुड गो ऑल आउट which is what we loved about you as audience. Yeah, you guys loved me for that and then har weekend ke baad pe usi par meri class bhi lagti thi. But anyways, it was fun. But kahin na kahin aise dimag mein us time par aata tha ki yaar probably you know if they are saying this I should change myself or you know I should change the so basically I didn't feel that I should change myself but yes for sure because Salman sir agar kuch samjha rahe hain kisi मकसद से किसी ज़रूर उसके पीछे कोई रीज़न है उसी पर्पज़ से समझा रहे होंगे तो डेफिनेटली कुछ चीज़ों में मैंने वो चेंजेस लाने ज़रूर समझे लाइक ज़्यादा मुझे नहीं ज़रूरत है किसी के मुद्दे में बोलने की तो मैंने थोड़ा सा उसको कट किया देन थोड़ा सा आप पेशेंटली सुन सकते हो रह सकते हो मैंने उस चीज़ पे थोड़ा सा वर्क किया जिस पे लोगों को लगा कि अंकित के जाने के बाद मैं शांत हो गई नो इट वाज बिकॉज सलमान सर कंटिन्यूअसली ही वाज टेकिंग माय क्लास ऑन वीकेंड का वार ऑलमोस्ट एवरी वीकेंड का वार तो मैंने वो चीज़ें थोड़ी सी कट की बट डिडंट चेंज माई सेल्फ बिकॉज मैं वो नहीं कर सकती कुछ exactly. गलत हो रहा होगा मेरी आवाज़ ऑटोमेटिकली निकल जाएगी मैं इसे बंद भी रखने की कोशिश करूंगी तो भी निकल जाती है आई हैव दिस प्रॉब्लम नो बट दैट्स अ वेरी मी प्रॉब्लम आल्सो लाइक आई आल्सो कैन नॉट कीप क्वाइट इफ समथिंग इज रॉन्ग आई विल जस्ट गेट अप एंड बी लाइक एक्सक्यूज मी व्हाट आई स्वेयर सेम आई विल बी लाइक चाहे वो मेरे से रिलेटेड ना हो कोई आप इसको कुछ बोल रहे हो और वो बोले जा रहे हो कुछ गलत है आई विल बी लाइक डूड व्हाट आर यू डूइंग इन योर लाइफ लाइक आई मीन दैट्स रॉन्ग आई एम लाइक दैट Also, tell me one thing. So the Priyanka who entered that Big Boss house in October, to the Priyanka who's come out of that house in February, has she changed at all? No, I don't think so. Not at all. I was this happy and a strong, bubbly, like all the shades what I had in October, it's still there with me. मतलब मैं वैसी ही हूँ. I think थोड़ा सा confidence ज़्यादा आया है मुझमें. Okay. वो जैसे मतलब मैं पहले भी मैं कॉन्फिडेंट थी लेकिन अब जो है वो कॉन्फिडेंस लेवल ही अलग है सो यस वो चेंज मैं बोलूंगी अदरवाइज आई एम सेम एग्जैक्टली सेम एंड ऑल दिस मीडिया फ्रेंजी दैट इज हैपनिंग सबकी जुबा पर परी का नाम है व्हाट इज हाउ इज दैट हाउ आर यू टेकिंग दैट यू हैव नो आइडिया आई मीन मैंने कभी सोचा नहीं था ऐसा होगा मेरी लाइफ में मुझे उडारिया मिला उडारियाँ के बाद बिल्कुल 5-6 दिन में मैं बिग बॉस हाउस के अंदर चली गई हूँ और ये सब उडारियाँ भी मुझे बाय चांस मिला था कि मैंने बस एक ऑडिशन दिया एंड आई गॉट लॉक्ड उडारियाँ कर लिया अच्छा मेरे को हाइप मिला बट देन आई वाज लाइक ठीक है टीवी शो मिल गया और क्या चाहिए देन बिग बॉस के लिए भी आई वॉज वेरी डाइसी पहले देन आई वॉज लाइक चल ना अभी चलते हैं प्रियंका को कोई नहीं जानता ना तेजो को सब जानते हैं लेट्स गो बिग बॉस हाउस के अंदर भी मैं बिना इसलिए नहीं गई थी कि मुझे वो करना है मुझे स्टार बनना है मेरे को अपना इसलिए नहीं I just wanted to like experience yes कुछ नई चीज़ है नया है reality show आज तक नहीं किया तो मैं चली गई आने के बाद जब मैंने देखा कि oh my god what is this कि इतना बदलाव इतना changes तो मैं कभी prepared नहीं थी इस चीज़ के लिए but I am so happy like मैं बता नहीं सकती हूँ कि ये सब मेरे लिए कितना नया और कितना अलग है क्योंकि मैं एक ऐसी आई थिंक सबको पता होगा कि एक ऐसी फैमिली से आती हूँ जहाँ पर दूर दूर तक कोई रिश्ता नाता नहीं है इस एग्जैक्टली इस इंडस्ट्री से तो मेरे लिए सब बहुत नया है और सब कुछ बहुत अलग है बट हाँ अच्छा लग रहा है यार सब कुछ अलग बदलाव अच्छे हैं बट बैक होम कुछ फीडबैक मिला है अब तक फ्रॉम द फॉर द बिग बॉस जर्नी लाइक हैव दे हाउ डिड द फैमिली रिएक्ट टू इट और फीडबैक आई थिंक हाँ मतलब फैमिली वगैरह सब तो बहुत प्राउड है मतलब मैं आपको पापा के मैसेजेस दिखाऊंगी ना ही विल बी लाइक बेटा इतना स्ट्रॉन्ग कब से बन गया क्योंकि उन्होंने मेरे कभी मेरे शूट पर भी नहीं आए वो लोग तो पहली बार हुआ था कि ये लोग यहाँ पर इधर आए थे सीधा टीवी के ऊपर ही मम्मी पापा मतलब टीवी पे ही आए हैं मम्मी पापा तो उनके लिए भी ये अलग था कि उन्होंने कभी मेरी ये लाइफ नहीं देखी थी क्योंकि घर पे एक बच्चा कैसा होता है जो मैं बचपन से रही हूँ वैसे ही तो उनके लिए वही एक जो बाकी मेरे घर के जो मेरे भाई बहन है वैसे ही पर मेरी बाहर की लाइफ उन्होंने कभी देखी नहीं थी कि ये इतनी समझदार और इतनी स्ट्रांग लड़की कि ये इसके आगे सब हैंडल कर लेगी ये वैसा वाला सीन तो उन लोगों के लिए भी एक अलग सी मैं दिखी देन दे वर लाइक कि बेटा इतना स्ट्रांग कैसे बन गए आप देन दे रियलाइज कि हाँ ये लड़की तो कब से कर रही है ना काम दुनियादारी देख रही है समझ रही है इसे पता है अब हर चीज़ तो दे ऑल आर वेरी हैप्पी बाकी फीडबैक तो मुझे आप सबसे मिल रहा है जो मीडिया से मिल रहा है क्योंकि बाहर भी अभी तक मैं गई नहीं हूँ ऐसे किसी बाहर ऐसे जगह But have you gotten the chance to probably sit back and see a few episodes or something like that? Honestly बताऊँ
तो मैंने पहले बिग बॉस हाउस में ज़रूर सोचा था कि मैं जाके देखूंगी कि कौन क्या बोल रहा है, बट देन आई रियलाइज क्या मतलब है, अब जिसने बोल दिया वो तो बोल दिया, राइट right. अब आप देख कर यहाँ बर्डन लेकर चलोगे, ऑलरेडी इतना बर्डन है लाइफ में, मतलब अभी इतनी सारी चीज़ें सॉर्ट करनी है, इतना आई थिंक उस पर्पज से नहीं देखूंगी मैं कि जिसने जो बोला है इट्स फाइन, मतलब इट्स ओके, किसने क्या किया है क्या नहीं बोला, उस पर्पज के लिए मैं बिल्कुल नहीं देखूंगी। बट येस डेफिनेटली कभी मैं ऐसे फ्री हुई और मेरा कुछ देखने का मन किया तो मैं एक बार बिग बॉस देख सकती हूँ बीच बीच के एपिसोड, बट नॉट श्योर अभी कि मैं पूरा तो भी शायद देखने का टाइम नहीं मिलेगा यार, बहुत लंबी जर्नी है। Absolutely, absolutely. Also tell me what's happening now, we hear Dunki is happening. There is some rumors about Dunki on cards. तो आई एम टेलिंग यू ये रूमर्स है ना, ये सिर्फ मेरे तक भी आप लोगों के थ्रू ही आ रहे हैं, देर इज़ नो सच न्यूज़, मतलब मेरे पास इस चीज़ का कोई कन्फर्मेशन कुछ नहीं है, ना मेरे पास इस चीज़ का कॉल आया, आई मीन ये सब मैं बाहर आकर आप लोगों से ही सुन रही हूँ, सो देर इज नो कन्फर्मेशन अबाउट इट। बट ऑन द वर्क फ्रंट आर वी गोइंग टू सी प्रियंका सून समवेयर? मे बी आई हैव नो आइडिया, बट ऑफकोर्स कुछ तो करूँगी लाइफ में, ऐसे तो नहीं बैठूंगी, कुछ तो करूँगी, तो सून येस मे बी। Also, you know, probably, I am sure that, you know, you are going to ace it. You are going to rule a million hearts on television, on the big screen also. But if there has to be that one big dream that Priyanka still has to conquer, what would that be? Bol do. Bol do. Sanjay Leela Bhansali. Wow. And I can only imagine what that would be. Oh my God. Like, yes, that dream I so have. So let us manifest it today, that happens very soon. I hope so. On that note, thank you so much Priyanka for removing time and doing this with us. No matter result kya ho, for me, you are always the winner of Big Boss. Oh, thank you Nawaz. Thank you so much. Thank and it you. Means a lot. I mean, to all the viewers, to all my fans, I am literally so grateful and thankful ki un logon ne mujhe itna pyar diya, and like look at you, how you are Absolutely. saying, like mere liye wahi win win matlab mere liye wahi ek cheez hai ki main dil jeet gayi na, janta ki jaan bola gaya, I am so grateful, thank you so much for that. Thank you.